फिर से मैं एक बार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल पर। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ARO ग्रुप सी, तो इसकी टाइपिंग टेस्ट से जुड़े हुए सभी सवाल हैं। मैं इसकी एक पहले वीडियो बना चुका हूं, तो उस पर बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं सर कि उसमें बैक स्पेस अलाउ होगा या नहीं होगा, और टाइपिंग टेस्ट को लेकर यानी कि इसमें क्या कौन कौन से बदलाव हैं, तो हम उसके बारे में बात करेंगे। और 99% जो लोग गलतियाँ करते हैं आप मत करना, इसमें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं आप सभी लोगों को। बने रहें हमारे इस वीडियो के अंत तक। और आप इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भी दबा दें। चलिए बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिखे हुए हैं आपके लिए 10 क्वेश्चन यहाँ पर, और एडमिट कार्ड में क्या क्या आएंगे वो भी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा। जो ओल्ड एडमिट कार्ड है मेरे पास, तो देखिए मैं उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए टाइपिंग में यहाँ पर, तो टाइपिंग के बारे में बात करेंगे। टाइपिंग में कम से कम कितने मार्क लाना जरूरी होगा। तो देखिए आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मार्क लेके आएंगे तो आपके लिए प्रॉपर्टी होगा, क्योंकि जब मेड जब लगती है तो उस पर आपके लिए, जैसे आपके मान लीजिए आपके 20 नंबर थे और किसी के 30 नंबर थे, अगर आप उसमें आपके लिए फाइनल मेरिट में आपके लिए नंबर कम 5 रह जाए, 5 का नंबर से आप रह जाती हो और यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट में आपको ज़्यादा मिल जाएंगे तो आपके लिए बेहतर ही होगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा करें तो टाइपिंग टेस्ट में आपके नंबर कम से कम ना रहें। बात करें दूसरे पॉइंट है कि टाइपिंग टेस्ट या हिंदी या इंग्लिश या एक भाषा में होगा या दोनों में होगा। तो देखिए मेरी इसमें राइटिंग ज़्यादा खास नहीं है, बट मैं आपको समझा बहुत अच्छी तरह से दूंगा। तो देखिए टाइपिंग टेस्ट या हिंदी या अंग्रेजी दोनों भाषा में ही होगा आपके लिए। टाइपिंग टेस्ट या हिंदी में भी होगा और अंग्रेजी में भी होने वाला है। बात करें यहाँ पर कि जो हिंदी टाइपिंग किस फ़ॉन्ट पर होगा, तो ये हिंदी मंगल फ़ॉन्ट पर होगा। तो देखिए टाइपिंग मैटर कैसा होगा, तो टाइपिंग मैटर जो होगा बहुत ही इजी होगा, ज़्यादा कट नहीं होगा। बस ऐसा होता है कि उसमें जो 10 से 15 जो वर्ड होते हैं वो थोड़े हार्ड डाल दिए जाते हैं, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं वो कर नहीं पाते हैं, क्योंकि सारा ही उससे मैटर को इजी दे देंगे तो सब बच्चे उसको टाइप कर डालेंगे। तो कुछ जो उसमें होती हैं जो वर्ड होते हैं उनको जानबूझकर वो हार्ड डालते हैं। तो आप अगर जब टाइपिंग करते हैं तो आप टाइपिंग करते समय ये गलती ना करें, जैसे आप टाइपिंग करने बैठे तो आप कोई जल्दबाजी ना करें, आराम से करें, और कोई भी आप अपने माइंड को एकदम फ्रेश करके बैठें, पानी पीकर बैठें। तो देखिए बात करेंगे नेक्स्ट की, टाइपिंग स्पीड ज़्यादा रही तो क्या अधिक मार्क मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर जब टाइपिंग स्पीड आपकी ज़्यादा होगी, बट वहाँ पर ये देखा जाएगा आपने टाइपिंग, जैसे आपको 300 वर्ड मिलने वाले हैं, मैं भी ये भी बताऊँगा आपको कितने वर्ड मिलेंगे। तो वहाँ पर क्या देखा जाएगा कि आपने जो पूरा जो आपको पैराग्राफ दिया गया था तो उसमें आपकी कितनी गलतियां हैं। अगर आपकी गलतियां कम होंगी तो आपको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। ये नहीं कि आपकी स्पीड बहुत अच्छी है और उसमें आप गलतियां करते जा रहे हो, तो ऐसा ना करें, कम करने की गलतियां बिल्कुल ना करें। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, तो कीबोर्ड भाषा में किस भाषा में आपके लिए दिया जाएगा। तो देखिए कीबोर्ड के बारे में बात करें तो कीबोर्ड आपको ओनली इंग्लिश में ही दिया जाएगा, इंग्लिश में दिया जाएगा, आपको हिंदी में नहीं दिया जाएगा। तो कीबोर्ड की भी बात आपको क्लियर होती है। बात करें यहाँ पर कि आपके लिए तो टाइपिंग टेस्ट में डेमो मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो इसमें आपको ऑफिशियल कोई डेमो नहीं मिलेगा। बट क्या होता है कि वहाँ पर तो आपको थोड़ा टाइम पहले आपको बैठा दिया जाएगा, तो आप वहाँ पर प्रैक्टिस थोड़ी कर सकते हो, अपनी उंगलियों को चलाकर कर सकते हो, लेकिन ऑफिशियली कोई भी डेमो नहीं दिया जाता है। बात करें यहाँ पर कि यानी जो बैक स्पेस का प्रयोग मैं आपको दिखाई दूँ, सबसे मेन पॉइंट तो यही है आपके लिए कि बैक स्पेस का प्रयोग होगा या नहीं, सबसे ज़्यादा मेन पॉइंट आपके लिए यही है। तो देखिए बैक स्पेस का प्रयोग आपके लिए आप कितनी भी बार कर सकते हो, कितनी भी बार ज़्यादा कर सकते हो, बट उसमें क्या हो तो आपकी जो एक्यूरेसी होगी, जो आपकी गलतियाँ होंगी, आप उनको तो मेंटेन कर ले जाओगे, लेकिन आप टाइपिंग ज़्यादा नहीं कर पाओगे। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि बैक स्पेस का प्रयोग आप कम से कम करें। जैसे टाइपिंग में आप घर पर करते हो तो बैक स्पेस की टाइपिंग यानी बैक स्पेस का जो बटन है उसको आप कम से कम प्रयोग करें, क्योंकि बैक स्पेस का आप ज़्यादा प्रयोग करोगे तो आप टाइपिंग ज़्यादा नहीं कर पाओगे, क्योंकि उंगलियां तो उधर से आपको उधर होती हुए हैं, तो इस पर कर नहीं पाओगे। तो देखिए नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर कि क्या टाइपिंग टेस्ट में नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। तो देखिए कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी टाइपिंग टेस्ट में। बात करें यहाँ पर कि टाइपिंग जो होगी वो ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी। तो भाई देखिए आपको स्क्रीन पर ऑनलाइन टाइपिंग कराई जाएगी, आपके लिए ऑनलाइन टाइपिंग कराई, जैसे टेस्ट होता है इसी टाइप से आपके लिए टाइपिंग भी ऑनलाइन कराई जाएगी। तो देखिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं और जो एडमिट कार्ड आएगा उसमें उसके बारे में बात करती हैं। तो देखिए इसमें जो एडमिट कार्ड होता है तो उस पर ये पॉइंट लिखे होते हैं। तो पहला पॉइंट में तो उसमें छाटी है कुछ, तो आपसे अनुरोध है कि जो टंग परीक्षा के समय तारीख पर केंद्र पर पहुंचे, यानी जो आपको परीक्षा केंद्र दे रखा है और तारीख दे रखी है उसी समय पर आप अपने पहुंचे, ये नहीं कि आप किसी तो पहुंच जाते हो। बहुत से जो एग्जाम भी होता है तो उस दिन क्या होता है कि जिसका एग्जाम बाद में है वो उस पहले पहुंच जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि उम्मीदवार को सरकार द्वारा जारी फोटो पहचान पत्र की मूल कॉपी लेके जानी है आपके लिए, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, वोटर ID कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया और ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट। तो इनकी आपको एक फोटो स्टेट लेके जानी है और ओरिजिनल भी लेके जाना होगा जब आप टाइपिंग टेस्ट करने जाएंगे।
बात करेंगे यहाँ पर कि आपको परीक्षा केंद्र की रिपोर्टिंग के समय पहुँचना होगा। परीक्षा केंद्र यानी जब आरंभ हो जाता है तो आरंभ के होने के बाद उम्मीदवार को इसमें प्रवेश नहीं किया जाएगा, ये भी आप जानते ही हैं। बात करेंगे यहाँ पर देखिए कि प्रश्न बंटने के किसी भी अभ्यर्थी को टंकण परीक्षा के मुद्रित अभिलेख में हस्ताक्षर नहीं किए जाएंगे। यानी जब आपके जो टाइपिंग टेस्ट होगा वहाँ पर, तो आपके वहाँ पर सिग्नेचर किए जाएंगे। आप बिना सिग्नेचर किए उसको अनुमति नहीं है। बट आपसे मैं यही अनुरोध करूँगा कि आप अपने सिग्नेचर करके ही बाहर जाएँ लैब से। देखिए टाइपिंग टेस्ट का समय क्या होगा ये हम बात करेंगे यहाँ पर। तो देखिए टाइपिंग टेस्ट का आपके लिए 10 मिनट दिए जाएंगे और 10 मिनट में आपको 300 वर्ड लिखने होंगे, 300 वर्ड लिखेंगे। बट आप इसमें से मैं ये कहूँगा कि आपने 200 यानी कि आपने यहाँ पर 300 वर्ड दिए गए आपके लिए, सॉरी कि यहाँ पर आपको 300 वर्ड दिए गए, ठीक है। बट आपने क्या किया, इसमें से 275 वर्ड लिख लिए, ठीक है। आपने ये दिए कि 275 वर्ड एकदम एक्यूरेट बिल्कुल सही किए हैं तो आपको नंबर बहुत अच्छे मिलेंगे। बट आपने क्या किया, 300 वर्ड तो लिख दिए, पूरे टाइप कर दिए, बट उसमें क्या किया कि आपने बहुत सारी गलतियां कर दी। तो आप प्लीज़ ऐसा ना करें कि यहाँ पर आगे 99% होती हैं कि बहुत सारी गलतियाँ यहीं पर आके करते हैं। तो आप अपने ये नहीं कि आपको 300 वर्ड दिए गए तो 300 वर्ड ही लिखनी है, लेकिन उसमें से 395 वर्ड भी तो लिख सकते हो आप। 395 वर्ड लिखिए, लेकिन उसमें कोई भी गलती ना करें। या 250 भी लिख सकते हो, बट उसमें कोई भी गलती ना करना, आपको नंबर बहुत अच्छे मिलेंगे इस प्रकार से। तो आई होप मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों को भी, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।